रोहित जी प्लीज पिक अप द कॉल। मिस्टर रोहित जी, आपको दिल से चाहने वाली ने आपको याद किया है। कृपया करके आप अपना जल्दी से फोन उठाइए और उनसे ढेर सारी अपने दिल की बातें कीजिए। मिस्टर रोहित जी प्लीज पिक अप द कॉल। रोहित जी जल्दी से आप अपना फोन उठाइए, नहीं तो आपका फोन कट जाएगा।